आजा हम एक्वेरियम चलते। एक्वेरियम आ गया। हाँ रुक रुक आ रहा हूँ। चल आजा, अंदर बहुत सारी मछलियाँ दिखेंगी। ओए यहाँ पे तो गोल्डन व्हाइट रेड सब है। ओए देख मछलियों का खुफिया अड्डा। अरे अड्डा नहीं है, ये उनका घर है। चल आजा फाउंटेन के उस पार चलते हैं। अरे ये तो बहुत बड़ा एक्वेरियम है। ये देख, ये फिश मेरी दोस्त बन गई है। और मेरी शार्क फिश दोस्त बन गई है। ये देख यहाँ पे कछुआ भी है। और ये देख कितनी बड़ी मछली है, पड़ी हुई है, सो रही है। ये देख मुझे तो मेरी फेवरेट फिश मिल गई यहाँ पे। हाँ यार ये कितनी बड़ी है। और ये देख ये भी कितनी बड़ी है। ओए अब ये क्या है? ये तो अब सब्सक्राइबर्स बताएंगे कमेंट